नजर लगे बस ठीक है फुल पार्सल पैकिंग हवा के बड़े कभी पैक कर वाला अपना मुंह देखो ना ये ग्रीजी बता कोई आया था कौन बंद कर दो क्या बंद कर दो पेन लगा कहिया किलोमीटर आड़ो येला ये बेच लिया मम्मी रोटी डोसा तो वही ना रोटी एंड डोसा हाँ रे मम्मी रोटी डोसा दो ही एबड़ा रोटी डोसा मैनुअल मतलब क्या होगा ऐसे रोटी और डोसा मैनुअल ग्रेवी एंड जोड़ को नहीं और वही हुए जोड़ और रस एक ही जो है और ग्रेवी चटनी हुए स्टीर फ्राई स्लो कुक प्रेशर कुक ऑन ऑफ फ्यूज पापा इन्होंने क्यों टेम्प और मैनुअल हीटर है गरम आ रहा है हाँ तो आप पूरा गरम होगा एक सेकंड में और फ्यूज भी कर सका फ्यूज बता ना अरे गम्मे बढ़िया कंपनी वाला मंगाया सस्ते बंद करो बंद कर दो चालू कर दे कि नहीं ये दबा दे ये दबाए बच्चे तुम चाय बना सको हैं टाइमर सेट अगर बीच में यहाँ कोई है कहीं हाथ करने की सीधा बीच में अगर हाथ भी जो बना टेम्परेचर कम ज्यादा करना हो तो कम ज्यादा है चाय पड़े जाओ थोड़ा कम करे छोड़ दो बीच में अगर हाथ भी जो कोई कौन नहीं करते रोक लो तो इन दबा दो रुक जाओ क्या चर्च करता मम्मी ने ये बंद हाथ भी बना कौन नहीं करते रोक लो नहीं छोड़ते रोक धुआं तो दिखे हां दिखे बंद कर दे हम खटको बंद की हम चालू करते खटको चालू रहेगा कोई कर को चालू करे ऑटोमेटिक है पूरी ऑटोमेटिक है फिलिप्स ओरिजिनल कंपनी मंगाया अटने बता दे पूरा पानी नहीं